सो हे गाइस वेलकम बैक टू माय YouTube चैनल जैसे व्लॉग 08। सो गाइस आज आप एक और नवा चैलेंज लेके आ चुके हैं गोलगप्पे ईटिंग चैलेंज। ये होगा साडा आज चैलेंज ते आप अपनी प्लेट्स तैयार कर लीजिए पेश की जाए। ਆਪਾਂ ਦੋਨਾਂ ਨੇ ਲਿਆ 15 गोलगप्पे। सो ਤੇ ਰੂਲਸ ਕੁਝ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਨੇ पूरे गोलगप्पे खत्म करने हैं। तो पूरा गोलगप्पा पानी दे विच डिप होना चाहिए है। पानी पूरे चंगी तरह आलू भरने एंड पानी चंगी तरह गोलगप्पे विच भरना ते पानी पूरा खत्म करना। ये रूल्स नहीं है पर गोलगप्पे जरूर पूरे खत्म करने हैं। तो जिन्हें पहला खत्म कर दो गाइस द विनर ते जिन्हें नहीं खत्म कीते वो लूजर जिदा कि विनर। सो गाइस ये टाइम वेस्ट कीते आप वधे व्लॉग वाल तो करदे हुन आपस जितने विनर नु देखना चाहते व्लॉग पूरा देखोगे। चलो करदे हुन आप स्टार्ट 1 2 3 स्टार्ट। मेरा गोलगप्पा ही टूट गया अभी। हाय हाय काय बोल भाई I'll be fast. No. मैं उस कड़ी का वेट कर रही थी तो काइल खा जा थ्रू हो गए आ थे। And for you. होली का हम जीतेंगे। मान ला तू मेरे गोलगप्पे एंटर हो गया। ना कर ज्यादा तू ही खा दे। दो मिनट रुकेंगे। होली खा सेम फॉर यू गाइस। आज काई ने स्पीड चक्की हुई है 7 ਤੇ 6 ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਹੁੰਦਾ। ਹਾਏ ਯਾਰ ਕੋਈ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਖਾ ਰਿਹਾ ਹੁਣ। सही गल है मैं अवॉइड कर रहा मेरा भी मैं अगे वध नहीं पा रही बस थोड़े तो थोड़े जा रही हूँ। काल देते जोगी मेरा खा रहा मेरा भी। बस मेरी विनर लै तू खुश रह तू अवार्ड लै जीत सकती सी पर मैं खंघ तो थले जा रही।
15 गोलगप्पे खा ले 15। सो गाइस कायल ने पूरी प्लेट चाट करती, खा गई सब कुछ। 15 ते 15 गोलगप्पे खाते ने हजे। शायद दी काले कुली जमान लग गए ने गया सी ट्विंकल ही लूजर ते मैं लूजर हो गई ते जीत गई। अंजू चेक करो पर सारे खा गई। नहीं खादा है पीछे तो चाके मारे ठा ठा। सो गाइस तेरे भी था 3 रह गए ही मेरे, पर मेरा काम हो गया सी औखा ते मैं क्या छड्ड पर आया मैं इत्थे किहड़ा वोट मिल जाना वड्डा ते आपां छड्ड ते काई नूं वोट दिता जावे। हुण रोन दा वोट देता मैं इनू ते रोन लापी खुशी। फाइनली आज मैं खान पीन के व्लॉग से जीती हूं। हाय खुशी रोना आ गया, अथरू आ गया। ये तो खुशी के आंसू है, पहली बार होया। मिर्ची के आंसू है गाइस वीरे। ओ मजा आया ठूस ठूस के खान से। ते जे ब्लॉग ਵਧੀਆ ਲੱਗਾ ਤੇ ਲਾਈਕ ਤੇ ਕਮੈਂਟ ਤੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲਿਓ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪੁਰਾਣਾ ਵਲੌਗ ਅਸੀਂ ਚਿੰਤਪੁਰਨੀ ਮਾਤਾ ਜੀ ਵਾਲਾ ਪਾਇਆ ਉਹ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਿਓ, ਪੂਰਾ ਦੇਖਿਓ, ਇੰਜੋਏ ਕਰਿਓ ਫੁੱਲ ਤੇ ਮਾਤਾ ਰਾਣੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਵੀ ਕਰਿਓ। ਤੇ ਆ ਵੀ ਵਲੌਗ ਪੂਰਾ ਦੇਖ ਹੀ ਲਿਆ ਹੋਣਾ ਤੁਸੀਂ, ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਟਾਈਮ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ। ਤੇ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਅਗਲੇ ਵਲੌਗਸ ਦੇ ਨਾਲ, ਤੇ ਨਵੇਂ ਵਲੌਗ ਆਉਂਦੇ ਰਹਿਣਗੇ। ਤੇ ਜਿੱਦੇ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਲੌਗ ਚਾਹੀਦਾ ਕਮੈਂਟ ਕਰਦੇ ਕਰੋ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਵਲੌਗ ਬਣਾਵਾਂਗੇ, ਜ਼ਰੂਰ ਬਣਾਵਾਂਗੇ। ਇਹ 'ਚ ਕੋਈ ਚੱਕਰ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਬਣਾਵਾਂਗੇ। ਤੇ ਕਮੈਂਟ ਕਰਿਓ ਤੇ ਲਾਈਕ ਕਰਿਓ ਐਂਡ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਓ। ਤੇ ਕਾਇਲ ਬੋਲਣ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਚੁੱਪ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਮੁੱਤੇ ਜਿੱਪ ਲੱਗ ਗਈ। ਸੋ ਬਣਦੇ ਨਵੇਂ ਵਲੌਗ 'ਚ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ। ਬਾਏ ਬਾਏ।